ऑलराइट गाइस, तो यार साला गर्मी इतनी ज्यादा पड़ती है ना कि उसका सीधा असर मेरे दिमाग पे पड़ता है। और आज मेरी सटक चुकी है क्योंकि गाइस आज हमारे पास एक वॉशिंग मशीन फुली वर्किंग कंडीशन के अंदर, यानी कि ये बिल्कुल सही सलामत है। बस इसमें हमने थोड़ा सा चेंज कर दिया है कि हमने इसके अंदर ये जो टाइमर होता है इसे हटा दिया है। और गाइस आइडिया ये है कि हम सिंपली इस वॉशिंग मशीन को फुल स्पीड पर चलाएंगे और फिर उस चलती हुई वॉशिंग मशीन के अंदर ये पत्थर डाल देंगे। जी हाँ, ये भारी भरकम पत्थर डाल देंगे और फिर देखते हैं कि क्या होता है। हमारे तो खून में ही टाइटेनियम है। आप ऐसा कुछ भी घर पे करने की कोशिश मत कीजिएगा। भाई गैस, तो चलो चलाते हैं इस वॉशिंग मशीन को। Alright guys, तो चलो अब डालते हैं इस पत्थर को इसके अंदर और फिर देखते हैं कि क्या होता है। तार लपेट लियो।
ऑलराइट गाइस, तो यार मैं अपनी लाइफ में है ना यार इतना ज्यादा कभी भी नहीं हंसा होऊंगा। दैट वाज ऑसम यार, मजा आ गया सच में। मतलब इससे बुरी शैतानी आप क्या करोगे यार, मतलब इससे ज्यादा तो आप क्या कर लोगे। सो गाइस आप देख सकते हैं कि हमारी जो पूरी वॉशिंग मशीन है वो पूरी तरीके से कबाड़ बन चुकी है, लेकिन सबसे कमाल की बात ये है कि ये अब भी चालू है। हमने इसे स्विच से ही बंद किया है क्योंकि अब ये जो है राउंड राउंड घूमने लग गई और इससे हमारे जो वायर्स है उसमें कट लग सकता है और मे भी इलेक्ट्रिसिटी से खेलना थोड़ा कोई अच्छा आइडिया बिल्कुल भी नहीं है। ऑलराइट गाइस, तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो चलिए प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है ना, कर लेना यार, छोटे भाई का चैनल है। ऑलराइट गाइस, तो आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलता हूं आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।